ये दोस्तों हम बना रहे हैं हॉट टोडी। क्या बोलते हैं इसको? हॉट टोडी। हॉट टोडी कौन सी है? सिग्नेचर। शहद लो, सिग्नेचर है इसमें, थोड़ा सा डालो, गर्म पानी करो और इसमें डालो लौंग। लौंग कितनी? दो लौंग, 2-3 अपने स्वाद अनुसार। फिर ये क्या काम करेगा? ये खांसी सर जुकाम सब ठीक। मतलब किसी भी खांसी सर्दी जुकाम सब निकल जाएगा ना? मतलब कितने पैक मारने पड़ेंगे? एक से ज्यादा नहीं। ओनली एक पैक। एक पैक। मतलब ये जो बना है इसको पूरे को लेना पड़ेगा, लेकिन ऐसे लो, सिप सिप करके पीना पड़ेगा, घुट घुट लेना पड़ेगा। हाँ, धीरे धीरे, और लेने के बाद में दवाई ओढ़ के सो जाओ। कंबल ओढ़ के नहीं, दवाई ओढ़ के नहीं, कंबल ओढ़ के सो जाओ। कंबल ओढ़ के सो जाओ। सुबह तक एकदम तैयार मिलोगे आप। सुबह तक एकदम परफेक्ट। ना जुकाम की दादी। मतलब कोई उठाएगा तो भी नहीं उठ पाओगे आप। एक पैक से ज्यादा बात। सॉरी मजाक कर रहे हैं, लेकिन एकदम काढ़ा है ये, इससे एकदम ठीक हो जाएगा। अगर सर्दी खांसी जुकाम होगी तो वो ठीक हो जाएगी। हाँ। सुबह टाइम से उठना है तो एक ही लें। और जो 10 बजे उठते हैं, टाइम की कोई समस्या नहीं रहे, मेरी तरह जैसे कुंभकर्ण की तरह सोते हैं, वो पूरा ले ले, जो बना हुआ है पूरा पैक ले ले। अभी मैं पी के दिखाता हूँ इसको थोड़ा सा। कैमरा इसका नीचे करना पड़ रहा है ना कितना, और स्टैंड लाना पड़ेगा एक। मैंने भाषा में रख दिया तो बहुत तगड़ी खतरनाक है यार ये तो। ये देखो इसमें लौंग भी है, तो शहद डाल दी। ये नीचे लौंग है, शहद है इसमें। ये सिग्नेचर दिखाना एक बार। ये देख लीजिए सिग्नेचर, इसमें ब्रांड वही है। काढ़ा बना के खत्म कर दिया हमने। हाँ, मतलब इतना कड़क है, पियेंगे तो मजा आ जाएगा सही में। एक नंबर। शुआती हो गई गाइस गले में। ये बोल रहे हैं शुआत हो गई। अब मतलब जो देसी मारवाड़ी है राजस्थान वाले वो समझ गए होंगे शुआत क्या होता है।